हमने एक सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन पर विज़िट किया। कस्टमर ने बताया बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है मशीन ड्रायर में। तो जैसे हमने चला करके देखा बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। हमने किया वॉशिंग मशीन को ऑफ और उसके बाद पीछे का कवर उतारा है। कवर उतारने के बाद चला करके देखा कि वॉशिंग मशीन के अंदर से आवाज़ आ रही है। मोटर वगैरह सब बिल्कुल ओके थी। ठीक है दोस्तों, ये देखिए वॉशिंग मशीन अंदर से आवाज़ कर रही है। ठीक है दोस्तों, हमने किया वॉशिंग मशीन के चारों साइड से स्क्रू खोलने के बाद कवर उतार लिया है और ऊपर का, और कवर उतारने के बाद वॉशिंग मशीन के ड्रम का नट खोला और ड्रम का नट खोलने के बाद ड्रम को बाहर निकाला तो उसके अंदर से निकला है एक कपड़ा हमने निकालने के बाद सील चेक की और सील चेक करने के बाद हमने ड्रम को दोबारा से इसी तरीके से लगा करके वॉशिंग मशीन को किया ऑन और चला करके देखा। हमारी वॉशिंग मशीन चली बिल्कुल ओके। ठीक है दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर लें। ठीक है दोस्तों, और अपने दोस्तों में भी शेयर करें।